सब लोग खांसी क्यों आ रही है? खांसी आ रही। क्यों आ रही? चॉकलेट खाई तो आ रही है। चॉकलेट कैसे आ रही? हाँ। क्यों खाई थी चॉकलेट? मैंने मना किया था ना आपको। हम चॉकलेट नहीं लाए थे, बस हम आलू भुजिया लाए थे। और हिचकू भी आ रही है। हिचकू क्यों आ रही? भैया को भी आ रही थी। भैया को भी आ रही? हाँ। लेकिन आपको आ रही? नहीं। हाँ। क्या लिया आप? आटे का क्या बना रही हो? लोटी। रोटी बना रही हो? बन जाती है आपसे? हाँ। कौन सी चॉकलेट खाई आपने? खांसी आ रही है आपको? कौन सी चॉकलेट खाई? टिप्स वाली नहीं। हाँ। मैंने खाई आलू भुजिया वाली। आलू भुजिया वाली? हाँ। कहाँ से? कक्का की दुकान से? हाँ पापा। हाँ कक्का की दुकान से। पापा कक्का की दुकान से। ठीक है।